My name is Devki. I work with Red FM in Ahmedabad. You've already seen me in different Insta lives. और आज हम एक बहुत ही यूनिक लाइव करने जा रहे हैं. आपको पता है कि रेडियो फॉर इंडिया एक पूरी बहुत बड़ी मूवमेंट हो रही है कि जिसके अंदर इंडिया के सारे रेडियो स्टेशंस आर स्टेपिंग आउट ऑफ देयर ब्रांड्स सो दैट यू स्टे इंडोर्स. ये स्पेशल एफर्ट जो हम कर रहे हैं, basically all the radio stations are trying to say that in the crisis moment for the entire country we are all together. aur isi baat ko badhava dene ke liye, support jatane ke liye hamare sath aaj radio mirchi se RJ dhwanit hone wale hain. now I have a very interesting story that I have to share with you about dhwanit. so dhwanit and I have studied together in school. हम एक ही स्कूल में पढ़े हैं और हम कभी भी स्कूल में नहीं मिले थे. तो मैंने ध्वनित को जब मैं पहली बार मिली तो मैंने उससे बात करते हुए कहा था कि सो व्हिच स्कूल डिड यू गो टू एंड ही सेड आई वाज इन सीएन विद्यालय इन अहमदाबाद. देयर ही इज. हाय. हेलो. हाय. તો હું બધાને કહેતી હતી કે આપણે બંને જણા એક સ્કૂલ માં ભણ્યા છીએ એવી અફવા તે વર્ષોથી ફેલાવેલી છે, બટ યુ નેવર કેમ ટુ ધેટ સ્કૂલ. તું જાને બહુ ડોડડાઈ ના થઈ શકે. ઓકે ઓકે. આઈ એમ ફ્રોમ ગુજરાત. નાઉ ગાઈસ, વી આર ફ્રોમ ગુજરાત. બોથ ઓફ અસ વર્ક ઇન અહમદાબાદ એન્ડ હી વર્ક્સ વિથ રેડિયો મિર્ચી. હી ડઝ ધ મોર્નિંગ શો ધેર એન્ડ આઈ હેવ બીન વર્કિંગ વિથ રેડ એફએમ. And I do the morning show. So apparently people think that we are competitors, but people have no idea that we have been friends and we have lived with radio for as many years together as we have lived in RJ. Correct. 18 years? 18 years. 17 years. Okay. You're like a girl. I don't want to add an extra year to my life. So I can also tell you that Dhwanit and I were part of the same RJ hunt. The first RJ hunt of India. उस जमाने में ना ही Indian Idol हुआ करता था, ना ही और कोई ये singing competition. The first reality show of radio. The first RJ hunt of India. जो हुआ था गुजरात में और हम लोगों ने participate किया था. अहमदाबाद से हम there were like 1800 participants. और उसमें से बहुत सारे अलग अलग राउंड होने के बाद में फाइनल राउंड जो था, जो आखिरी 10 फाइनलिस्ट्स थे, उसमें मैं और देवकी हम दोनों साथ में थे. और जब सब लोग अंदर परफॉर्म कर रहे थे ये दिखाने के लिए कि वो फाइनल राउंड में क्या करेंगे, उनका क्या क्या टैलेंट है, दे वर इम्प्रेसिंग द जजेस. आई एंड ध्वनित वर सिटिंग आउटसाइड इन अ लॉबी थिंकिंग यार हम कहां फंस गए हैं, हमारा क्या होने वाला है. And the fact is only two people have still been RJs in the history of that those many years, right? Yes. So after that night, things changed completely upside down for both of us. Okay. And I just remember one moment where Devki was performing on stage. She was reciting a nice poetry written by Chandubhai. Chandrakant Shah, a very well-known Gujarati poet. Yeah, and the poetry was about denim jeans. Yes. Oh ho! And when I was looking at her performance, I just thought, boss, ab ye to ladki jeet gayi, apna kuch nahi hone wala. Isse better aur kya ho sakta hai life mein? Tell them you had a crush on me on the same day. Tell them, accept it. Come on. You have no idea. I would want to reveal a lot of things about both of us. Finally, kaun jeeta RJ hunt is Shaunak asking. Shaunak pooch rahe hain, finally RJ hunt kaun jeeta? Batao Dev ki kaun jeeta RJ hunt? Hum tum ki jodi jeeti thi RJ hunt. Matlab you will never accept. You will never accept that I had won the RJ hunt. You will never accept. So I am talking about 2003.
In 2003, in the month of February, March, this discussion was going on 2004, February, March. So I had already joined radio. And then my bosses came and told me that, okay, Devki is also going to join now. I said, great. The next thing that follows is, you will have to take care of her. And I was like, okay. He's such a big boy, he's still taking care of me. What does that mean? And then when she came over, and when she did her first show, what an amazing voice. What an amazing voice that was. All right. So enough of past. Secret Let's reveal. Talk about secrets reveal करेंगे ना और भी बहुत सारे करेंगे क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे ऑडियंस ऐसी है जो शायद हम दोनों को जानती ही नहीं है क्योंकि रेड एफएम का नेशनल हैंडल है रेडियो मिर्ची का नेशनल हैंडल है एंड वी हैव यू नो पूरे दे डोंट दे नेवर गेट टू नो दीस इनसाइड आरजे स्टोरीज और स्कूप्स दैट इट इज एवर पॉसिबल दैट टू सच बिग जायंट रेडियो कॉम्पिटिटर्स कैन हैव सच अमेजिंग फ्रेंडशिप यू नो बिटवीन देम सो लेट्स चलो सेलिब्रेटिंग चलिए कोशिश करते हैं हमारी फ्रेंडशिप का प्रूफ देने की तो एक सवाल मैं पूछता हूं आपको मेरे बारे में और एक सवाल आप पूछिए मुझे आपके बारे में और जानते हैं कि क्या जवाब दे पाते चलिए पहले आपकी बारी लेडीज नो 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 यू आस्क मी द फर्स्ट क्वेश्चन ओके द फर्स्ट क्वेश्चन शुड बी ऑलराइट सो जब मैं शो खत्म करता हूं जब मैं इतने सालों से शो खत्म करता हूं तो मेरा साइनिंग ऑफ लाइन क्या होता है व्हेन आई फिनिश माय शो व्हाट इज माय साइन ऑफ यू शुड सिंग योर साइन ऑफ नो नो यू शुड यू शुड से इट कम ऑन हैव मजानी लाइफ यू शुड सिंग द सॉन्ग एंड टेल पीपल हाउ ब्यूटीफुली यू सिंग या फील द म्यूजिक Enjoy Majani life, aap jo. I did not want to be just a like a copycat. Okay, now you can do my sign off. Hasta la vista, baby. Dwane taught me the spelling of hasta la vista. Yes, and we had a fight. We had a fight. She was not ready to believe what I was saying, and at that time there was no Google. So I had to try to explain. मैंने कहा बॉस आजकल अविस्ता का ये स्पेलिंग होता है बोले नहीं ऐसे कैसे हो सकता है तुम गलत बोले मैंने कहा यार मैं पूरा स्टडी करके आया हूँ मैं पूरा रिसर्च करके आया हूँ तुमको दिखा रहा हूँ कि आजकल अविस्ता का ये स्पेलिंग होता है मानने कोई तैयार नहीं आई नो बोला इट टुक हर वन डे टू गेट कन्विंस्ड मैंने कहा तुम रेडियो पे बोल रही हो इतने टाइम से आजकल अविस्ता तुमको पता भी इसका स्पेलिंग क्या है व्हाट ब्यूटीफुल टाइम्स यार सच अमेजिंग टाइम्स But I can tell everybody who is watching from India that Dwanit has been one of the most responsible jocks that we have in the country, and he makes us so proud. And he's so consistent and so hardworking that within the industry, people would you know give examples. Ki yaar, matlab links likke ki jaati hai, radio pe is discipline se kaam kiya jata hai. I've seen him going through all thicks and thins of his life, personally, professionally. But he has one thing that he has never taken for granted is his stardom in radio, his efforts in radio, the medium that he works for. So he's like. अब मेरी बारी है तो अब इतना आप अच्छा अच्छा बोल के मुझे embarrass कर रही है मुझे इतना अजीब लग रहा है. चलो 20 रुपए दिए मेरे बारे में अच्छा बोलो. तुम्हारे बारे में अरे बॉस रेडियो के माध्यम में विजुअलाइजेशन का अगर सबसे अच्छा काम कोई करता है अगर कोई चीजों को जैसी है उससे भी बेहतर दिखाने का काम कोई करता है मतलब अगर आप ताजमहल विजिट करते हैं तो आप ताजमहल विजिट करते हैं उसकी ब्यूटी को आप देख रहे हैं आप निहार रहे हैं और उसी ब्यूटी को सिर्फ शब्दों के जरिए लफ्जों के जरिए आवाज के जरिए आवाज के आरोह अवरोह के जरिए और उस डिस्क्रिप्शन में चुनिंदा शब्दों के जरिए सही लैंग्वेज के जरिए जो अगर कोई बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर सकता है जिसको मैं 5 में से 5 मिर्ची दे सकता हूं जस्ट फॉर विजुअलाइजेशन इस देव की जितने भी आरजेस मैं पढ़ाता भी हूं जब भी आरजेस को कभी मुझे इफ आई ट्रेन आरजेस आई ऑलवेज गिव द एग्जांपल कि बॉस अगर आप आउटडोर ब्रॉडकास्ट कर रहे हो अगर आप स्टूडियो में नहीं हो अगर आप रोड पे हो और अगर आपको रोड से बात करनी है किसी चीज को डिस्क्राइब करना है किसी किस्से को डिस्क्राइब करना है तो देवकी को सुनो
मुझे दुनिया दिखती इतनी खूबसूरत है यार, मैं क्या करूं, आई एम अब वेरी ऑप्टिमिस्ट। मैं तो चश्मे के नंबर आ गए, लेकिन तुम्हारी आंखों का नंबर जो मेरे आंखों में आज तक कभी नहीं आया। तुम्हारी दृष्टि से यार दुनिया देखने का मजा ही नहीं मिलता यार। नजर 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 की बात है बच्चू, नजर नजर की बात है। But it's a fantastic opportunity that we have. I don't think any of us had imagined that in such a difficult time for the country, we will have such a beautiful time, a memory forever. Yes, I had never imagined कि कोरोना की वजह से कभी ऐसा भी वक्त आएगा जब एक स्क्रीन पे मैं और देव की साथ में बात कर रहे होंगे, क्योंकि तो रेडियो फॉर इंडिया हैशटैग रेडियो फॉर इंडिया वी स्टैंड टुगेदर इन द डिफिकल्ट टाइम्स, और हम सारे रेडियो स्टेशंस पूरी कोशिश कर रहे हैं, और उस कोशिश के जरिए आप सोचिए कि 82% ऑडियंस रेडियो को सुन रहा है पूरे देश में, क्योंकि रेडियो ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता है, रेडियो की बहुत ज्यादा रेडियो की बहुत ज्यादा क्रेडिबिलिटी है, और हम इस क्रेडिबिलिटी की जिम्मेदारी को पूरी तरह से समझते हैं। तो हम ना सिर्फ एंटरटेनमेंट देते हैं, हम मीनिंगफुल एंटरटेनमेंट देते हैं आपको, सारे रेडियो स्टेशन। हम पूरी कोशिश करते हैं कि आप जब कुछ भी वक्त हम में इन्वेस्ट करें तो उस इन्वेस्टमेंट का अहमदाबादी लैंग्वेज में कहें तो आपको रिटर्न मिले। गुजराती नफो धंधो धंधो भाई, अगर आप टाइम इन्वेस्ट कर रहे हैं हम में तो आपको रिटर्न मिलना चाहिए उसका। Absolutely, absolutely. And that's why today also we are going to share something really beautiful. हमारा बनने ना बहुत सारे मित्रों से हमारे दोस्त हैं जिन्होंने एक बहुत ही ब्यूटीफुल काम किया है ऑन अ पॉडकास्ट जिसका नाम है लव इन द टाइम्स ऑफ कोरोना। अब देयर इज अ वेरी पॉपुलर बुक इन इंग्लिश लिटरेचर व्हिच इज कॉल्ड द लव इन द टाइम्स ऑफ कॉलेरा, और उसी रेफरेंस से बिकॉज कोरोना इज ऑल्सो सच अ डिफिकल्ट टाइम, सो दिस हैज बीन रिटन बाय मिश्का, एंड मिश्का हैज बीन एन आरजे एज वेल, and it's been voiced by Mantra and Vishka also, और हम आपको आज ये बहुत ही beautiful piece जो है वो सुनाना चाहते हैं। हाँ, हमने सोचा कि ये जो audience है उसको जो भी 10 मिनट हमको देख रहे हैं उस 10 मिनट में कुछ तो मजा आना चाहिए, कुछ नई बातें जानने मिलनी चाहिए, तो we will try to read out something जिस तक आजकल होता है कि लोग वीडियो कॉल करते हैं अगर रिलेशनशिप में है और कहीं और फंस गए हैं, कोई एक अपने घर पे कोई दूसरा अपने घर पे, तो दोनों जो बातें करते हैं वो बातें आज हम करने वाले हैं। And this must be happening with a lot of people, but at the same time, I and Vanita have had a very interesting chemistry in the radio history, and that's why we chose that we want to share something that was matching our handshakes that we used to do. We're talking about the times when people used to think ki radio jo hai वो सिर्फ वर्टिकल सुना जाता है, हॉरिजॉन्टल नहीं सुना जाता। सो लोग सिर्फ रेडियो सुबह से शाम तक सुनते हैं, पर रोज शाम को सेम टाइम पे अगर सुनते हो ऐसा हो सकता है कि नहीं? इन द मॉर्निंग्स करंटली इफ यू आस्क इन अहमदाबाद एनीबॉडी, पीपल विल से कि वो हॉरिजॉन्टली ही सुनते हैं बिकॉज नाउ देयर आर सो मेनी रेडियो चैनल्स। सो वी हैड क्रिएटेड वेरी इंटरेस्टिंग कैरेक्टर्स व्हिच इज बेसिकली कमिंग आउट ऑफ बैटल ऑफ सेक्सेस, सो अ मैन एंड अ वुमन इंटरैक्टिंग। So that story had become quite a cult for us in Gujarati, which was called hashtag Hamtum. So, but this is the 2.0 of it. So that's what. After 14 years of Banvas pura hua hai 14 saal ka. 14 saal ke baad hum is tarah se kisi ek platform pe saath mein baat kar rahe hain. To shuru karte hain. Sure, let me also play some music so that we get some nice feel to it. Yeah, very nice. हमेशा से देवकी की एक खासियत रही है माहौल बनाने की। चलो चलो, सो आपके किरदार का नाम है चीनू चीनू और मेरे किरदार का नाम है पॉपी पॉपी। ओके, तो चलो चीनू फोन उठाओ, बात करो मुझसे। ओके पॉपी, कल रात को बाल खोलकर खड़े मत हो जाना बैल्कनी में हाथ में मोमबत्ती लिए, कोरोना तो बाद में होगा, कहीं पड़ोसी हार्ट अटैक से मर ना जाए। ए, चुड़ैल हूं मैं क्या? अच्छा याद है जब हम वो टेरेस वाले घर में रहते थे, मैं रात को फ्रिज से पानी पीने उठा और तुम अंधेरी रात में बाल खोलकर अपने मोबाइल की लाइट मुंह पे मारते हुए गाने सुन रही थी यार, मिनी हार्ट अटैक आ गया था मुझे तुम्हें देखकर। मुझे
नींद नहीं आ रही थी, मैं गाने सुन रही थी। अरे तो बाल बांध लेती, ये मोगली बन के क्यों घूम रही थी? मेरा हेयरकट ऐसा था लेयर्स वाला। अच्छा, ये लॉकडाउन में अब कैसे करवाओगी हेयरकट बताओ? YouTube से देखकर वीडियो से खुद काट लूंगी मैं अपने बाल। रहने दो, काट लोगी एक बार, फिर अच्छे नहीं कटे तो रोज मुझे रुलाओगी सुना सुना कर कि अरे यार आई मिस माई हेयर, आई मिस माई हेयर। इस बार कुछ गड़बड़ नहीं होगी, पक्का प्रॉमिस करती हूँ। अच्छा, वो मनी हेस्ट आ गया तुम्हारा वापस, कैसे बोलते उसको, Yes, मनी हेस्ट, मनी हाइस्ट, पता नहीं क्या, money heist। व्हाटएवर, उसकी वो टोक्यो को देखकर, ये तुमने बैंग्स वो टोक्यो को देखकर ही रखे थे ना? इतने क्यूट लग रहे थे ना, देखो लंबे बाल। अरे कुछ ही दिन लगते हैं क्यूट, फिर तुम क्लिप ढूंढती रहती हो बढ़ जाने के बाद। तुम अपने बाल देखो ना, हो गए 15 दिन, जंगल जैसे लग रहे हैं आप। यार बहुत किस्मत वाले होते हो लोग, बहुत लकी होते हो वो लोग जिन्होंने लॉकडाउन से पहले ही बाल कटवा लिए। मैं तो मतलब थोड़े दिन में इम्तियाज अली और हरिहरन के बीच में कहीं अटक जाऊंगा। हरिहरन साहब का गाना इतना अच्छा है, वो इतना सुरीला गाते हैं, तो उनको देख के मन नहीं करता कि उनको बिठा के बालों में तेल डाल दूं, अच्छी तरह से मतलब चंपी कर दूं। ये बदतमीज तमीज तो है नहीं यार तुमको पॉपी, ऐसे बात करते हैं इतने बड़े आर्टिस्ट के लिए? बुराई थोड़ी की है, प्यार है चीनू। मम्मिया नहीं करती हमको प्यार, जबरदस्ती से तेल लगा देती है सिर में। हाँ, कल बना दिया ना मुझे चंपू रात को मम्मी ने, ऑफिस की जूम कॉल पे सारे लोग मुझे देख रहे थे जैसे मैं कोई नया जी इंटर्न हूँ, मैं कोई नया इंटर्न हूँ ऐसे देख रहे थे सारे जूम कॉल पे मुझे। इतने क्यूट तो लगते हो तुम चंपू से, चिपके हुए बाल, अच्छी सी शर्ट, चश्मा और लैपटॉप। ऑफिस के लिए तैयार होके जब निकलता है ना मेरा चीनू, प्यार ही आ जाता है तुम पे कि आज तो ये लड़का बस दुनिया बदल देगा। कुछ भी, कोई सीरियल चल रहा है क्या कि घर से गंगाधर निकला और रास्ते में शक्तिमान बन गया? अरे ये शक्तिमान वापस आ रहा है, देखा कि नहीं टीवी पे? देखा ना, मुझे तो लगता है ये फ्लॉप शो भी आना चाहिए और नुक्कड़ भी आना चाहिए, और श्रीमान श्रीमती और देख भाई देख तो स्टार्ट कर ही दिया इन लोगों ने। फिर किले का रहस्य भी दिखाना चाहिए इनको। क्यों डरा रही हो? वो किले का रहस्य मतलब मौत का पंजा आता था, मैं तो बड़ा डर जाता था उसे देखकर बचपन में। वो अलिफ लेला आना चाहिए, तहकीकात आनी चाहिए। तहकीकात। अरे वो विजय आनंद वाला सीरियल मैंने एक्चुअली देखा नहीं, हमारे यहाँ पे ना डीडी मेट्रो नहीं आता। गरीब है। हाँ भाई हाँ, हम तो गरीब ही थे पर कम से कम किसी की बाइक से पेट्रोल नहीं चुराते थे अपनी काइनेटिक के लिए, समझी? चीनो, वो बात मैंने तुम्हें इसलिए नहीं बताई थी कि तुम मेरा मजाक उड़ाओ। हम गरीब ही सही, चोर तो नहीं थे, अब उसमें मजाक क्या? ए, सब करते हैं यार, आई एम नॉट द ओनली वन। तुमने अपने डैड की बॉटल से विस्की चुराई थी कि नहीं बताओ? वो अपने लिए नहीं, दोस्त के लिए था। अरे दिल टूटा था भाई का। हाँ, बड़ा हार्ट ब्रेक हुआ था 8वीं कक्षा में इनका, देखो तो सही। पर यार वो अभिनव आज तक उतना ही बड़ा ड्रामा क्वीन है यार अभिनव। अपनी शादी में बीवी की बिदाई में कोई रोता है क्या? यू सो हिलेरियस। ऐसा मत बोले यार, सेंटी है गाय, थोड़ा इमोशनल है वो। हमारी पहली सेमेस्टर की इंटर्नशिप के टाइम पे जब मुझे ऑफिस के सिस्टम्स की फाइल मेरे से उड़ गई, गलती हो गई मुझसे, तो उसने क्या उल्लू बनाया बॉस को। बॉस को बोला कि फाइल तो वापस नहीं आएगी लेकिन सिस्टम पूरा खराब हो जाएगा। तो मतलब बॉस, हाँ, एक्चुअली क्या कुछ भी इंपॉर्टेंट था नहीं उसमें, सब चीज का बैकअप होता ही है, पर इंटर्न्स पे चिल्लाने का सबको बहाना चाहिए ना, इंटर्न्स होते ही चिल्लाने के लिए बॉसेस के लिए। ओ, तो अब तो तुम बॉस हो, तो तेरा क्या, तुम चिल्लाते हो अपने इंटर्न्स पे? अरे मेरा इंटर्न शहर के जाने माने लॉयर का बेटा है, वो टाइम पास के लिए आता है इंटर्नशिप में, लेकिन वाह। वो पिछला वाला जो इंटर्न था ना, मेरा प्रीवियस इंटर्न राघव, डू यू रिमेम्बर? ओ गॉड, क्या लगता है यार, मतलब एक मौका नहीं दिया मुझे चिल्लाने का उसने। इंटर्नशिप खत्म होते होते मुझसे ज्यादा काम सीख गया था वो मेरा ही। बात कर रहे हो, उसका प्लेसमेंट हो गया था किसी बड़ी जगह? होना ही था क्योंकि वो जहां से आता है ना वह इंटर्नशिप काटी नहीं जाती, काम सीखा जाता है, मेहनत की जाती है ताकि पापा का नहीं खुद का नाम चलने लगे। ब्रिलियंट बॉय यार, आई एम सो प्राउड ऑफ हिम। और कुछ होते हैं ना मुझ जैसे आलसी, पैदा ही हुए हैं बोलने के लिए कि नींद आ रही है। सुबह सुबह उठने के बाद ही नींद आने लगती है चीनू, क्या करूं मैं? तुम्हें पता है मोदी जी कितना कम सोते हैं?
हाँ तो वो देश के प्रधानमंत्री हैं, अच्छे थोड़ी लगेंगे ऐसे 12 घंटे सोएंगे तो मेरी तरह। तुम 12 घंटे सोती हो आजकल? 12 घंटे? तो और क्या करूं, नेटफ्लिक्स माफी मांग चुका है, बोल रहा है बहन बस कर अब तूने सब देख लिया है, बुक्स भी मेरे पास लिमिटेड थी, और यहाँ वैसे भी यार होप टू माशाल्लाह मुझसे भी ना बड़ा सोतू, ये पपी लाई हूँ ना मैं घर पे देखना मेरी गोदी में सूता रहता है, गेट्स अप प्लेज अ लिटिल ईट्स एंड स्लीप्स इन माय गोदी लाइक दैट। यार 2 दिन से उसको देखा नहीं, उसका वीडियो वीडियो भेजना मेरे को, वीडियो भेज वो पपी का। पहले तुम अपने हॉटस्टार का पासवर्ड और आईडी मुझे बताओ, उसके बाद कुछ भी मिलेगा। ये तू मेरी वॉच लिस्ट खराब मत करो यार। हे प्लीज भेजो वरना नेटफ्लिक्स का पासवर्ड चेंज कर दूं क्या, रोते रहोगे। ये तुमने बाल क्यों खोल लिए? वैसे ही चुड़ैल हो तुम, बाल क्यों खोल लिए? बाल रखो। मुझे चुड़ैल मत बुलाओ। चलिए हो गया, बस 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 हो गया हो गया हो गया हो गया। थैंक यू मिश्का एंड मंत्रा, बट दिस इज लवली, वी हैड सो मच फन डूइंग दिस फन फन एक्सपेरिमेंट विथ लव इन द टाइम्स ऑफ कोरोना। वी ऑल नो कि यू नो माहौल बड़ा ही सीरियस है, वी ऑल नो कि सब चिंता में है, सबको थोड़ा थोड़ा डिप्रेशन भी आ रहा है, तो ऐसे टाइम पे एज रेडियो मिर्ची एज रेड एफएम इंडिया हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है दैट वी मेक श्योर दैट वी ब्रिंग अ लिटिल स्माइल टू योर फेसेस, वी ब्रिंग द होप बैक एंड वी मेक श्योर दैट यू हैव ऑल द स्ट्रेंथ टू गो थ्रू दिस टाइम, बिकॉज देयर इज गोइंग टू बी अ ब्यूटीफुल टाइम अगेन व्हेन वी विल ऑल बी आउट, बट इट्स ऑल्सो अ ब्यूटीफुल टाइम जस्ट नाउ व्हेन यू कैन कनेक्ट विद योर फैमिलीज। देयर आर सो मेनी मदर्स द्वानित हु हैव लर्न टू यूज जूम एंड हाउस पार्टी एंड देयर टॉकिंग टू देयर फैमिली मेंबर्स, और किटी पार्टीज चलने लगी अब तो जूम पे। एक्चुअली एक पार्टी हम भी कर रहे हैं विच इज कॉल्ड मिर्ची लिट फेस्टिवल, जो आज से ही शुरू हो रहा है, जिसमें ऐसा है कि लोगों के घर पे वो बैल्कनी में जाएं और रेडियो बजाएं, और रेडियो पे हम एक्सक्लूसिवली फॉर 2 आवर्स वी आर गोइंग टू क्रिएट एंड क्यूरेट स्पेशल प्लेलिस्ट्स वेयर दे विल हैव सरप्राइज सॉन्ग्स फॉर अ पर्टिकुलर कम्युनिटी, पर्टिकुलर सोसाइटी, पूरी कॉलोनी जो है। तो आज से हम शुरू कर रहे हैं। सो यस, ऑल द रेडियो स्टेशंस आर ट्राइंग। जैसे अभी रेडियो सिटी का यहाँ पे एक मैसेज था, बहुत इंटरेस्टिंग था, वो चला गया ऊपर, बट रेडियो सिटी इंडिया आल्सो हैड पुट अप अ मैसेज दैट यू नो रेड मिर्ची हैव कम टुगेदर। दैट्स सो लवली, यू शुड आल्सो यू नो। अच्छा बहु बता, लोगों एम कहते हैं गुजराती में बात करो, गुजराती में बात करो। सो बिकॉज दिस वॉज अ नेशनल हैंडल तो हम हिंदी में बात कर रहे थे, और अब बात कर रहे हैं, पर आज रात को 10 बजे हमारे पर्सनल हैंडल से हम गुजराती में भी बात करेंगे आपके साथ। बट देयर वाज अ वेरी इंटरेस्टिंग थिंग दैट वी डिड ध्वनित, रेड एफएम इंडिया एंड टी सीरीज टुगेदर डिड द लार्जेस्ट डिजिटल कॉन्सर्ट ऑन द यूट्यूब चैनल ऑफ टी सीरीज एंड रेड एफएम, एंड इट हैड 18 डिफरेंट आर्टिस्ट, अदनान सामी एंड हनी सिंह एंड नेहा कक्कर एंड शिल्पा राव एंड ऑल दीस पीपल केम एंड सैंग फ्रॉम होम, and you know they were inspiring like Ayushman Khurana, I don't know if you've seen, but yesterday he had put up a video kyunki hum money heist ki baat kar rahe the in the performance, to money heist ka wo jo gana hai Bella Ciao, so Ayushman is performing that on his piano because Ayushman and Hrithik Roshan and they all are learning piano lessons being at home, so I think we should inspire so many other people also that they should go ahead and learn a lot of things that we are teaching on the Red FM page. I know there are guitar classes happening on Radio Mirchi page. Yes, वो बहुत अच्छे से हो रहा है। वो मेरा भाई है यार, उसके साथ गाना गाने में इतना मजा आता है। Really? अरे यार हम so, हमारे So before we sign out, I want you to sing one Gujarati song for everybody. Let the internet, let the national handle listen to one Gujarati garba. Gujarati garba? Of course. तो आप साथ में गा सके ऐसा ही गाते हैं फिर, तो थोड़ा आसान हो जाए। यू विल हैव टू सिंग केसरियो रंग तने लाग्यो अल्या गरबा, केसरियो रंग तने लाग्यो रे लोल, केसरियो रंग तने लाग्यो अल्या गरबा, केसरियो रंग तने लाग्यो रे लोल, झीणी झीणी जाड़ियो में लावो अल्या गरबा, झीणी झीणी जाड़ियों में लावो रे लोल। There's a special gift from our very beautiful singer from Ahmedabad who has his own music album. You should go and check it out sometime. Majani Life. Thank you. जितने भी लोग हमको नहीं पहचानते, कुछ लोग पूछ रहे हैं इन दोनों का नाम क्या है, तो फिर से एक बार बताते हैं, ध्वनित देवकी हम
And we are going to be together again at 10 o'clock from our personal handles. But this has been wonderful. We basically wanted to request everybody who is watching that please make sure that in this critical time, stay at home, be with your loved ones, spread the positivity, optimism, be patient, learn new things, make the most of the time that you generally keep complaining about कि यार मेरे पास तो समय ही नहीं है, घर पे तो कुछ कर ही नहीं पाता हूँ, फैमिली के लिए टाइम नहीं है. आई वाज सेइंग इट दैट दिस मॉर्निंग कि वो सारे लवर्स जो बोल रहे थे ना, आई नीड स्पेस इन माय लाइफ, आर बेगिंग, आई वांट टू सी योर फेस अगेन, प्लीज आई वांट टू सी योर फेस अगेन. एवरीबॉडी हु वाज सिटिंग इन फ्रंट ऑफ ईच अदर, जो डाइनिंग टेबल टेबल्स पे अपन नहीं देखते कि सब लोग मोबाइल के अंदर ही होते हैं. देयर आर फाइव पीपल सिटिंग एंड एवरीबॉडी इज ऑन अ मोबाइल फोन. नाउ पीपल आर सो सिक ऑफ बी वॉचिंग अदर पीपल इन मोबाइल फोन्स दैट दे रियली वांट टू टच एंड फील एंड यू नो स्मेल पीपल. इट इज नाइस. तो घर पे रहिए, बर्तन करिए, झाड़ू पोछा करिए, खाना बनाइए, नई नई चीजें सीखिए और अपने परिवार के साथ ये जो प्यार भरा समय मिला है उसे पूरी तरह से एंजॉय करिए और घर पे रहिए. सबसे इंपॉर्टेंट तो ये है, स्टे स्टे होम. ग्रेट, आज रात को मिलेंगे 10 बजे, मी एंड देव की टुगेदर. पक्का मिलते हैं. टिल देन रियली इफ यू हैव एनी वेरी, क्वेश्चंस, यू प्लीज सेंड अस द क्वेश्चंस. A यस, lot इफ यू of हैव people एनी have questions. क्वेश्चंस प्लीज डू दैट. आई वाज सेइंग दैट आई वुड साइन ऑफ फॉर मिर्ची, यू शुड साइन ऑफ फॉर एनएफएम. अच्छा, ये कैसे करना है? सो आप ये हमारे साथ और रेडियो मिर्ची 98.3, इट्स ऑन. अब बोलो 93.5 रेड FM बजाते रहो. sure a lot of people are going to do that. Bye. Hasta la vista, baby. I'll do my Johnny life. नौ 3.5 बजाते रहो.